अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना गोट फार्म मछली शाहजहानपुर यूपी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, ये अजमेरी की शानदार बकरी सेल पर है। ये अभी खाली है। लर झालर देखें और इसकी लंबाई देखें, कलर पैटर्न देखें, सब जोरदार है। अर्जेंट सेल है दोस्तों, जिन किसी भाई को चाहिए सस्ते दाम में मिल जाएगी। ये हमारी रेड कलर में और चिट्टीदार कान में है। बच्चा सेल पे नहीं है, बस बकरी सेल पे है। जिन किसी भाई को चाहिए दिए गए नंबर पर